नमस्कार दोस्तों, दीदी की रसोई में आपका स्वागत है। आज हम चूरे का पोहा बनाने जा रहे हैं। पोहा बनाने के लिए हमें मीडियम साइज कटोरी से 3 कटोरी चूरा लेना है। इसके बाद ये मूंगफली, थोड़े से मूंगफली है, बड़ा आलू 1 आलू है, 2 टमाटर, प्याज, अदरक, लहसुन, 2-3 मिर्च, इन सबको काट लेंगे। हम इसे 1-2 बार अच्छी तरह से धुल लेंगे। धुलने के बाद थोड़ा सा ये सॉफ्ट हो जाएंगे। वॉश कर लिए हैं। अब इसे 1 से 2 मिनट तक साइड में रख देंगे, जिससे ये सॉफ्ट हो जाएंगे। सबसे पहले 2 से 3 चम्मच ऑयल डालेंगे कढ़ाई में। हल्का सा गर्म होने के बाद मूंगफली को उसमें डालेंगे और जब तक इसे भूनेंगे जब तक ये सुनहरे कलर में ना हो जाए। देखिए ये सुनहरे कलर के हो गए हैं। अब इन्हें हम निकालेंगे, नहीं तो ये ज़्यादा ही भून जाएंगे। अब ये हमारा चूरे का पोहा बन के तैयार हो चुका है। अब इसे हम नाश्ते में चाय के साथ खा सकते हैं।